दोस्त साथ में स्विमिंग कर रहे थे, तभी उन्होंने देखा कि लाइफ गार्ड काफी रिलैक्स था और ज्यादा नियमों की परवाह नहीं कर रहा था। तो फिर क्या था, उन्होंने एक के बाद एक तेजी से स्लाइड पर कूद गए। ऐसा करने से सबको इतनी स्पीड मिल गई कि वो सब एक ही समय पर नीचे एक ही जगह पहुंच गए। कैमरामैन सबसे आखिर में गया ताकि वो सबको फॉलो कर सके और उसने जो रिकॉर्ड किया वो सबको हैरान करके रख दिया। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो अब वीडियो देखो।